Good evening, ladies and gentlemen. I welcome you all here in this webinar session being conducted by TNV Academy. It gives me immense pleasure to introduce our guest speaker for today's webinar, Mr. Sunil Kumar. In this webinar today, Mr. Sunil Kumar will discuss about allergen management. Our distinguished speaker, Mr. Sunil Kumar, has done his master's in microbiology. He is also a lead auditor in FSSC 22000 and ISO 22000 standards respectively. Mr. Sunil Kumar has audited several organizations for FSSC 22000 and ISO 22000 standards and has helped several others for their implementation as well. He has an industrial experience of around 10 plus years in field of food technology, food processing and in auditing of food related industries. He has been imparting training to a number of organizations, entrepreneurs and individuals on various topics related to ISO terminologies and their certification and implementation. It was just a brief introduction of our guest speaker today. And now, ladies and gentlemen, please join me in welcoming Mr. Sunil Kumar. I may request Mr. Sunil Kumar now to please take over and start the webinar. Hi, all of you. Good evening. And thanks to POV and the whole TNV Academy team to creating and starting a such wonderful session on the different topic to the awareness and also on the people awareness and about the industrial experience and exposure to the interested one. So I am Sunil Kumar and have as already Poorv shared me about my historical background and my professional education background. So today we will start with the session that is introduction of allergen management. So allergen management has matured considerably over the last 10 to 15 years. That's including labeling regulation, agri principle. However, there is more to do, minimize risk and offer the widest choice to allergic consumer. Application of allergen management principle is still inconsistent and allergic consumer are frustrated with the precautionary labeling. So जैसे कि ये स्लाइड अपने आप में कहना चाह रही है कि allergen management है जो कि पिछले 10 से 15 साल से that is बहुत ज़्यादा मेच्योर माना गया कि बिकॉज पीपल एंड इंडस्ट्री आर मोर फोकस ऑन द एलर्जन एंड देयर एलर्जन मैनेजमेंट प्रोसीजर एंड प्रोसेस. तो बिकॉज लेबलिंग एंड रेगुलेशन को कीमत रेगुलेशन भी एक बोलती है कि जो भी आप फूड एलर्जन बना रहे हो या इफ़ यू आर हैविंग एन एलर्जी टू फूड तो दैट फूड शुड बी लेबल्ड ऑन दैट. तो लेबलिंग रेगुलेशन एक ये भी एक रिक्वायरमेंट है कि कोई भी एलर्जिक फूड है तो उसकी जो है लेबल के ऊपर एक रिकमेंडेशन एंड लेबल के ऊपर मार्किंग होनी चाहिए कि ये फूड है दैट इज एलर्जिक टू दिस वन मैनेजमेंट एंड द एलर्जन इंक्वायरीज. ओके सो एलर्जन मैनेजमेंट हैज मैच्योर्ड कंसिडरेबली ओवर द लास्ट 10 टू 15 इयर्स. जैसे कि 10-15 साल से पिछले एलर्जन मैनेजमेंट के ऊपर काफ़ी फोकस्ड है बिकॉज लेबलिंग एक लेबलिंग रेगुलेशन है जो एक गवर्नमेंट रेगुलेशन की रिक्वायरमेंट है कि कोई भी आपका एलर्जन फूड है दैट शुड बी डिक्लेयर ऑन लेबल. And there are some agri principle के कैसे आपको allergen food अगर आप बना रहे हो that should be that there should be allergen management process. And हालांकि यहाँ पे एक जब आप allergen food बना रहे हो एक non allergen allergen बना रहे हो तो यहाँ पे बहुत एक ज़्यादा risk होता है. So that's why they referring there should be more to minimize the risk and they offer the widest choice to allergic consumer. And application of allergen management principle is still inconsistent. कि ऐसा नहीं कि हर एक ऑर्गेनाइजेशन जो है एलर्जन मैनेजमेंट के ऊपर फोकस है. सो दैट इज स्टिल इनकंसिस्टेंट इशू फॉर द इंडस्ट्रीज एंड ऑर्गेनाइजेशन बिकॉज नॉट एवरी इंडस्ट्री इज फोकस्ड ऑन मोर मच ऑन दैट एलर्जन मैनेजमेंट एंड द एलर्जन कंज्यूमर आर फ्रस्ट्रेटेड बाय प्रिकॉशनरी लेबलिंग. सो जैसे कि कुछ एक तो लेबल दे देते हैं कुछ एक लेबल नहीं देते हैं. सो सम ऑफ द इंडस्ट्री आर डिक्लेयरिंग इट एंड सम ऑफ द इंडस्ट्री आर नॉट बिकॉज जिसमें कई बार माइनर आपका एलर्जन भी यूज़ होता है बट दे आर ऑल्सो नॉट डिक्लेयरिंग. सो दैट इज़ अ स्टिल इशू दैट फॉर द पीपल्स दे आर फेसिंग. वो मैनेजमेंट ऑफ एलर्जन हजार्स बेस्ड अराउंड क्लासिक हैसअप एंड इंक्लूडिंग लाइक आइडेंटिफिकेशन ऑफ एलर्जन प्रेजेंस इंटीग्रेशन ऑफ एलर्जन कंट्रोल इन टू एग्जिस्टिंग गुड मैनुफैक्चरिंग प्रैक्टिस इंक्लूडिंग ट्रेसिबिलिटी थ्रू द सप्लाई चेन सेग्रीगेशन ऑफ एलर्जन कंस्टिट्यूट एप्लीकेशन ऑफ स्पेसिफिक सैनिटाइजेशन मेजर declaration of presence of allergen ingredient in the product label. So in this that the management of allergen hazard jaise ki hum bolte hain ki jo bhi food industry hai that are making an allergen food or they are making any food
वो जिसमें वो कुछ एलर्जिक मटेरियल डाल रहे हैं, तो वहाँ पे क्या है कि हैसअप कंट्रोल के थ्रू एलर्जन मैनेजमेंट का प्रोसेस होना चाहिए, जहाँ पे हर एक एलर्जन आइडेंटिफाइड होना चाहिए, देन उन जो एलर्जन जो हमने आइडेंटिफाई किए उनका कंट्रोल होना चाहिए थ्रू दी लाइक GMPs, ट्रेसिबिलिटी. लाइक GMP ऐसे है कि जैसे कोई भी फॉर एग्जांपल नॉन एलर्जन फूड बना है तो इसके बाद एलर्जन बन रहा है, या एलर्जन बन रहा है उसके बाद नॉन एलर्जन बन रहा है, तो उसके थ्रू आउट आपके प्रोसेस की, आपके इक्विपमेंट की क्लीनिंग होनी चाहिए, सो दैट जो आपका एलर्जन का रिस्क है वो नॉन एलर्जन में ना जाए और नॉन एलर्जन वाला एलर्जन में ना जाए. सो दैट इज़ अ वाइस वर्सा फॉर दैट. तो उसमें क्या है, आपको क्लीनिंग रिक्वायरमेंट रहती है जब भी आपका प्रोडक्ट चेंज ओवर आएगा. एट द एप्लीकेशन ऑफ स्पेसिफिक सैनिटाइजेशन मेजर, सो दैट सेम आई सेइंग दैट द क्लीनिंग रिक्वायरमेंट फॉर दी लाइक एलर्जन टू नॉन एलर्जन एंड डिक्लेरेशन ऑफ एंड प्रेजेंस ऑफ एलर्जी इंग्रेडिएंट ऑन प्रोडक्ट लेबल. सो कोई भी आपके प्रोडक्ट के अंदर इन केस ऑफ कोई इंग्रेडिएंट ऐसा है जो दैट इज एलर्जी टू पीपल, जैसे नट्स, पर्ल्स एंड मस्टर्ड एंड लाइक मिल्क सॉलिड्स, सो वो आपके प्रोडक्ट के ऊपर, लेबल के ऊपर लेबल होने चाहिए. सो अकॉर्डिंग टू द रिसेंट फूड स्टैंडर्ड एजेंसी एंड योर रिपोर्ट इन टू द 2018, द मोस्ट कॉमन फूड दैट पीपल रिपोर्टेड हैविंग एडवर्स रिएक्शन टू वर काउस मिल्क एंड काउस मिल्क प्रोडक्ट, दैट इज 22%, देन सीरियल्स कंटेनिंग ग्लूटेन एंड मसल्स, फॉर एग्जाम्पल मसल्स, ऑस्टर्स. बिकॉज ऐसे में क्या होता है कि ये कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जो कि नॉट ईजी टू डाइजेस्ट, हर एक की बॉडी डाइजेस्ट नहीं कर पाती है, हर एक बॉडी का इम्यून सिस्टम अलग होता है, हर एक बॉडी की डाइजेशन सिस्टम अलग होता है, तो हर एक को क्या है कोई भी फूड डाइजेस्ट नहीं होता है. तो ये कुछ ऐसे फूड है जो कि हैवी डाइट होते हैं या हैवी कार्ब्स, हैवी वी कैन से हैवी प्रोटीन अमाइनो एसिड चेंज होते हैं जो कि बॉडी की जल्दी डाइजेस्ट नहीं कर पाते, जिस वजह से पीपल्स को एलर्जिक भी होती है. सो इसमें से कुछ एग्जाम्पल है लाइक काउस मिल्क, ग्लूटन एंड मसल्स. सो वट इज मीन बाई फूड एलर्जी एंड इंटॉलरेंस? फूड इंटॉलरेंस इज अ फूड इज डिफिकल्टी डाइजेस्टिंग सर्टेन फूड एंड हैविंग अनप्लेजेंट फिजिकल रिएक्शन टू देम. तो जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन किया लाइक कैसे कई बार हमारी बॉडी है जो टॉलर नहीं कर पाती है हैवी फूड्स को, या हैवी विटामिन को, हैवी अमाइनो एसिड्स को, हैवी प्रोटीन्स को. सो दैट इज अ फूड इंटॉलरेंस. देन फूड एलर्जी, एन एलर्जिक रिएक्शन टू अ फूड इज एन इनअप्रोप्रिएट रिएक्शन बाई द बॉडीज इम्यून सिस्टम टू इंजेशन ऑफ अ फूड. तो जब भी हम कभी फूड अपना इंजेस्ट करते हैं तो कई बार क्या था हमारी बॉडी नहीं डाइजेस्ट कर पाती, क्योंकि बिकॉज हमारी बॉडी हर एक फूड को डाइजेस्ट करने की कैपेसिटी नहीं रखती, किसी की रखती है, दैट इज डिपेंड अपॉन एवरी इंडिविजुअल बॉडी, ह्यूमन बॉडी दैट इज. सो हर किसी का इम्यून सिस्टम भी डिफरेंट होता है, तो जहाँ पे इम्यून सिस्टम आपका बॉडी इस इंजेक्शन को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है, तो वहाँ पे आपकी एलर्जिक रिएक्शन निकल के आती है. फूड एलर्जी और इन द फूड इंटॉलरेंस डिफरेंस लाइक द रिएक्शन फ्रॉम द इम्यून सिस्टम दैट इज कॉल्ड फूड एलर्जी एंड डज नॉट इन्वॉल्व द इम्यून सिस्टम, दैट इज फूड इंटॉलरेंस. फूड इंटॉलरेंस में क्या होता है कि हमारी बॉडी एक्सेप्ट नहीं कर पाती, दैट इज नॉट मीन कि हमारा इम्यून सिस्टम वीक है या कुछ, हमारी बॉडी उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को या उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाती, दैट मीन वी आर एलर्जी टू दैट. एंड सिम्टम कम ऑन रैपिडली आफ्टर ईटिंग जस्ट अ स्मॉल अमाउंट ऑफ फूड. तो जब भी आपको फूड एलर्जी होगी, थोड़ा सा भी आप कोई ऐसा फूड लेगी जो आपको एलर्जिक है, आपको उसी टाइम वो रिएक्शन करेगा लाइक इन फॉर्म ऑफ सम लाइक पिंपल्स एंड रैशेज. सो दैट इज अ सिम्टम ऑफ दैट एंड इनटॉलरेंस दैट कॉजेज सिम्टम्स मेनी आवर्स आफ्टर ईटिंग ए रीजनेबल अमाउंट ऑफ प्रोबेबल फूड प्रॉब्लम फूड. सो इनटॉलरेंस में क्या था, कई बार हम थोड़ा अनहाइजीनिक फूड खा लेते हैं या ऐसा फूड होता है जो हमें डाइजेस्ट नहीं कर पाते, जो हमें पता है कि इस फूड में कोई इश्यू हो सकता है, हम वो फूड ले भी लेते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है हमें थोड़े टाइम बाद पता लगता है लाइक फूड पॉइजनिंग एंड ऑल. द फूड एलर्जी ऑफन ट्रिगर्ड बाई स्पेसिफिक फूड दैट इज पीनट और शेलफिश कैन बी कॉज बाई मेनी डिफरेंट फूड. तो फूड इनटॉलरेंस किसी भी फूड से हो सकती है, तो और फूड एलर्जी है जो वो पर्टिकुलर जो हैवी प्रोटीन्स और अमीनो एसिड्स बेस्ड फूड होते हैं उनसे होती है. इट कैन बी सीरियस एंड लाइफ थ्रेटनिंग एंड फूड इंटॉलरेंस टेंड टू कॉज अनप्लेजेंट सिम्टम. फूड इंटॉलरेंस डिफिकल्टी डाइजेस्टिंग सर्टन फूड्स एंड हैविंग अनप्लेजेंट फिजिकल रिएक्शन टू देम, दैट सिस्टम द सिम्टम इंक्लूड ब्लॉटिंग एंड स्टोमक पेन. इसमें हमें हमारे बॉडी का स्वेलअप होना और थोड़ा सा स्टोमक पेन, सो ऐसा फील होता है इंटॉलरेंस के अंदर. एंड फूड इंटॉलरेंस डज नॉट इंक्लूड फूड पॉइजनिंग फ्रॉम बैक्टीरिया एंड वायरसेस, मोल्ड, केमिकल्स, टॉक्सिनेटेड इन फूड्स, नॉर इट इंक्लूड फूड एविएशन लाइक सब्सिक्वेंट अवॉइडेंस ऑफ वेरियस फूड.
तो इसमें ऐसा नहीं है कि हमें दैट मीन फूड पॉइजनिंग होगी, वो डिफरेंट टाइप ऑफ कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमें इन्फेक्ट कर गए या कोई हमें वायरस इन्फेक्ट कर गया, सो दैट इज़ नॉट लाइक इन टू द योर फूड इंटॉलरेंस। सो टेस्टिंग फॉर फूड इंटॉलरेंस, लाइक फूड इंटॉलरेंस यूजली टेस्टेड थ्रू मॉनिटरिंग योर सिम्टम एंड द फूड यू ईट। सो इसमें हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे लाइक हमने क्या खाया था फूड इंटॉलरेंस में? जैसे हम बोलते रहे कि यार मैंने रात को कल समोसा खाया था, रात को मैंने पूड़ी खाई थी, मैंने रात को ऑयली खा लिया था जिसकी वजह से मेरे को डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा, सो दैट इज़ कम इनटू योर फूड इंटॉलरेंस। तो इसमें क्या यूजली हम सिम्टम के थ्रू देखते हैं और क्या हमने खाया था। दिस इज़ नॉर्मली कंडक्टेड थ्रू टेकिंग ए फूड डे लाइक डायरी एंड ट्रेलिंग इन एलिमिनेशन डाइट। दिस शुड बी डन अंडर सुपरविजन ऑफ मेडिकल प्रोफेशनल। एंड एलिमिनेशन डाइट इंक्लूड लाइक कटिंग आउट द सस्पेक्टेड फूड फ्रॉम 2 to 6 वीक एंड सी इफ सिम्टम इम्प्रूव, लाइक री इंट्रोड्यूस अ फूड टू सी इफ सिम्टम रिटर्न्स। सो इसमें क्या लाइक जैसे हम डाइटेशन कई बार डाइट कर रहे होते, डाइट ले रहे होते, फॉर एग्जांपल हमने देखा कि हम इस फूड को इस टाइम के लिए थोड़ा कम कर देंगे, इस वीक में कम खाएंगे, तो आपको इस उस टाइप की थोड़ा सा फूड इंटॉलरेंस फील होने लग जाता है कि हाँ मैंने 2 4 हफ्तों से ये खाया, ऐसे नहीं एकदम से खाया है, या इसको छोड़ दिया मैंने एकदम से खा रहा हूँ, या इसको काफ़ी टाइम से खाया नहीं एकदम से खा रहा हूँ। सो दैट इज मे कॉज अ फूड इंटॉलरेंस टाइप। रिस्क वर्सेस हजार्ड बेस्ड एलर्जन मैनेजमेंट। सो नाउ वी विल कंक्लूड सम ऑफ द एलर्जन मैनेजमेंट प्रोसेस। सो करंट एलर्जन मैनेजमेंट इज बेस्ड ऑन हजार्ड एंड द कॉन्सिक्वेंसेज लाइक इट कैन नॉट एलिमिनेट 100% एलर्जन मॉलिक्यूल्स फ्रॉम प्लांट लाइन्स ऑफ प्रोडक्ट एंड ओवर यूज ऑफ प्रिकॉशनरी स्टेटमेंट लेस कंज्यूमर चॉइस। ऑल इंडस्ट्री मैन्युफैक्चर्ड फूड विल इवेंचुअली कैरी ए प्रिकॉशनरी लेबल अनलेस एक्शन लेवल्स कैन बी एग्रीड। सो द प्रिकॉशनरी दैट मे कंटेन लेबलिंग। सो कुछ एग्जाम्पल हैं जैसे कि लेबलिंग टू वॉर्न एलर्जिक कंज्यूमर फॉर पॉसिबल कंटेमिनेशन ऑफ प्रोडक्ट विद द एलर्जन एंड टू प्रोटेक्ट कंपनीज फ्रॉम क्लेम्स। यूज मे कंटेन लेबलिंग वैन ओनली वैन नीडेड। सो आप लिख सकते हो इसमें इन केस ऑफ आपको आप लग रहा है कि मैं कुछ ऐसा इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ, ये यूज़ कर रही हूँ, या ऐसा प्रोडक्ट हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं जिसमें हम थोड़ा सा भी एलर्जन ऐड कर रहे हैं, सो वी कैन डिक्लेयर दैट ऑन मे कंटेन। सो नो मे कंटेन इफ रिस्क इफ एक्सेप्टेबल टू मिनिमाइज द फूड चॉइस ऑफ कंज्यूमर इंफॉर्मेशन वैल्यू ऑफ वार्निंग। यूज मे कंटेन लेबल इन केस ऑफ रेलिवेंट एंड एक्सेप्टेबल रिस्क। बट वट रेजिडुअल रिस्क इज एक्सेप्टेबल अनएक्सेप्टेबल, वट लेवल ऑफ एलर्जन शुड ट्रिगर लेबलिंग। सो वही है कि आप अगर इन केस ऑफ आप 1% भी उसमें एलर्जन डाल रहे हो तो आपको वो 1% भी शेयर करना है। आप अगर 0.5 डाल रहे हो आपको 0.5 भी लेबल पर डिक्लेयर करना है। यू शुड हैव टू डिक्लेयर दी मिनिमम मैक्सिमम एंड ऑल दी रेशियो ऑफ योर एलर्जन। आप चाहे थोड़ा डाल रहे हो चाहे ज़्यादा डाल रहे हो, आपको अपने एलर्जन की इंफॉर्मेशन जो है लेबल के ऊपर डिक्लेयर करनी है ताकि जो कंज्यूमर है दैट शुड बी इजिली अवेयर, उसको पता लग सके हाँ जी मैं ये चीज़ खरीदने जा रहा हूँ जिसमें ऐसा कुछ एलर्जन है जो मुझे मेरी बॉडी को कंटेमिनेट या मेरी बॉडी के अंदर कुछ मुझे एलर्जी कर सकता है। सो रिस्क बेस्ड अप्रोच एड्रेस दिस इशू लाइक शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्रॉस द सप्लाई चेन। द एक्शन लेवल बेस्ड ऑन गुड साइंस अलाउ इंडस्ट्री टू मैनेज क्रॉस कंटेक्ट विद इन क्लियर लाइक क्वान्टिटेबल बाउंड्री विच आर एक्सेप्टेबल बाई दी रेगुलेटरी एंड कंज्यूमर्स एंड ऑल्सो टू प्रोवाइड ट्रांसपेरेंट गाइडेंस ऑन लेबलिंग डिजीज एंड मैनेजमेंट एक्शन एंड प्रमोट बेटर अंडरस्टैंडिंग एंड मैनेजमेंट ऑफ पर्सनल फूड एलर्जी। सो जब भी आप रिस्क बेस्ड अप्रोच को लाइक एड्रेस करते हो सो यू फाइंड आउट दिस इशूज दैट वी आर स्किन देर इज अ ट्रांसपेरेंट गाइडेंस एंड फूड लेबलिंग देन प्रमोटर लाइक द बेटर अंडरस्टैंडिंग एंड मैनेजमेंट पर्सनल फूड एलर्जी। सो नॉलेज टू अप्लाई द रिस्क बेस्ड अप्रोच हैज बीन अवेलेबल इन रिसेंट ईयर्स। द वे अहेड अप्रोच बेस्ड ऑन क्वान्टिटेटिव असेसमेंट ऑफ एलर्जन रिस्क। सो हेज अ डायग्राम विच एक्सप्लेन अबाउट दी लाइक थ्रेशोल्ड ऑफ दी एलर्जन हजार्ड्स। सो हाउ मेनी पीपल आर लाइकली टू सफर अ रिएक्शन एज अ रिजल्ट ऑफ दैट एक्सपोजर एंड हाउ सीवियर विल बी द रिएक्शन। रिस्क कैटेगराइजेशन लाइक हजार व्हेन वी डू द हजार्ड आइडेंटिफिकेशन तो यू चेक आउट द व्हाट इज द सेफ्टी कंसर्न ऑन दैट और इज दैट सेफ फॉर दी ह्यूमन बॉडी और नॉट एंड हाउ मच द पीपल आर एक्सपोज टू दैट बिकॉज दैट इज एक्सपोजर असेसमेंट। बस आप देखोगे कितना एक्सपोजर बॉडी के अंदर है। जैसे मैंने बोला कि मैं 1 ग्राम अगर पीनट डाल रहा हूँ तो फॉर एग्जाम्पल आपकी बॉडी जो है वो 1 ग्राम को एक्सेप्टेबल कर सकती है या 1.5 ग्राम तक एक्सेप्टेबल नहीं कर सकती। सो दैट इज द रिस्क विल बी कैलकुलेट बेसिस ऑन द हजार्ड आइडेंटिफिकेशन एंड देयर एक्सपोजर मैनेजमेंट। तो कितना उसका एक्सपोजर है कितना वो लाइक वो सेफ्टी कंसर्न है उस
पर्टिकुलर हजार्ड का, जो जो अलर्जन हजार्ड है. सो एक्शन लेवल फॉर दी अलर्जन मैनेजमेंट लाइक कॉमनली एक्सेप्टेड लेवल दैट हैव टू एस्टेब्लिश विद इन द एक्सेप्शन ऑफ बुलेटिन एंड डायरेक्टिव 2003/89/EC दैट इज यूरोपियन कोड दैट गिवन नो थ्रेशोल्ड गाइडेंस टू व्हाट कॉन्स्टिट्यूट अ सेफ लेवल. सो करंट यूके एफएसए अप्रोच लेवल द फूड सेफ्टी अथॉरिटी अप्रोचेस एफएसए गाइडेंस ऑन अलर्जन मैनेजमेंट. सो जैसे कुछ है कि अलर्जन मैनेजमेंट दी यूरोपियन कोड्स हैं सो जिनके थ्रू लाइक यू यू कैन चेक आउट आउट के कितना अलर्जन कितने परसेंट या कितने प्रपोर्शन या कितनी कौन सी कंट्री में कितनी रेगुलेशन में वो रेगुलेट हो रहा है या कितना एडअप करना है या कितना मैक्सिमम हो सकता है या कितने थ्रेशोल्ड वैल्यू तक वो बॉडी को लाइक अलर्जिक रिएक्शन दे सकता है. सो दैट इज कम अंडर योर यूके एफएसएच दैट इज द यूनाइटेड किंगडम फूड सेफ्टी अथॉरिटीज. सो हाउ थ्रेशोल्ड कुड हेल्प वी कैन एस्टिमेट द रिस्क पोज बाय द डिफाइंड लेवल ऑफ द एलर्जन एंड वी कैन मेजर हाउ मच डिफरेंट इंटरवेंशन फर्दर रिड्यूस रिस्क. सो थ्रेशोल्ड डाटा एनेबल एंड एविडेंस बेस्ड अप्रोच. सो वी कैन एस्टिमेट द रिस्क जैसे कि हमने इसमें डिफाइन किया है कि डिफाइंड लेवल ऑफ जो एलर्जन है उनके थ्रू हम एस्टिमेटेड जो रिस्क है दैट इज वी कैन पोस्टेड बाय. क्योंकि हमें पता है अपने एलर्जी फॉर एग्जांपल हम किसी प्रोडक्ट के अंदर ऐड कर रहे हैं तो हम कितने परसेंट का उसमें ऐड करने जा रहे हैं तो वी नो दैट वो अगर वो जितना हमने कंटेंट एलर्जन का डाला है वो कितना बॉडी के वो कंटेक्ट कर सकता है या इम्पैक्ट डाल सकता है. बिकॉज अ गवर्नमेंट का एक RDA रेगुलेशन होता है दैट इज़ अ रिकमेंडरी डाइटरी अलाउंस. सो उसकी अंडर जो दैट इज ऑल्सो अंडर USFDA एंड दैट कम्स अंडर यूर FSSAI टू. सो जिसके अंडर आपको कितनी प्रपोर्शन के अंदर कितना एलर्जन आप मैक्सिमम एडअप कर सकते हो या कितना मिनिमम प्रपोर्शन पे ऐड कर सकते हो. सो दैट इज कम अंडर दी दैट लेवल्स ऑफ द एलर्जन इन टू दी प्रोडक्ट. सो वी कैन ऑल्सो मेजर हाउ मच डिफरेंट इंटरवेंशन फर्दर दैट कैन रिड्यूस अ रिस्क. सो द सेटिंग रेगुलेटरी एंड मैनेजमेंट थ्रेशोल्ड एज ए बेसिस फॉर द यूज ऑफ प्रिकॉशनरी लेबलिंग इन द फोरकास्टिंग ऑफ द कंसिस्टेंटली अक्रॉस इंडस्ट्री सेक्टर. देन फॉर द एलर्जिक इंडिविजुअल नोइंग वन थ्रेशोल्ड कैन बी रिड्यूस अनसर्टेनिटी इंप्रूव क्वालिटी ऑफ लाइफ एंड मैनेजमेंट ऑफ द एलर्जी. तो लाइक जिस किसी का हमें थ्रेशोल्ड पता है फॉर एग्जाम्पल हमें पता है कि इसकी हम इतनी प्रपोर्शन डालते हैं तो इससे ह्यूमन बॉडी कितना इफेक्ट हो सकता है इतनी इसको एलर्जी हो सकती है. सो दैट इज दैट गिव द रिजल्ट ऑफ द लेस अनसर्टेनिटी एंड ऑल्सो इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ द लाइफ एंड द मैनेजमेंट सिस्टम ऑफ दियर एलर्जन प्रोसीजर्स एंड एलर्जन प्रोसेस इन दी ऑर्गेनाइजेशन. सो इंडिविजुअल मैनेजमेंट एडवाइस कुड बी गिवन बेस्ड ऑन इंडिविजुअल थ्रेशोल्ड एंड रेगुलेटरी थ्रेशोल्ड दैट इज एक्शन लेवल गिवन बाई द रेगुलेटरी. सो देर हैव बीन अटेम्प्ट टू स्टेब्लिश मैनेजमेंट एंड रेगुलेटरी थ्रेशोल्ड वैल्यू इन अदर कंट्री फॉर एग्जाम्पल स्विस अथॉरिटी ऑस्ट्रेलियन फूड एंड ग्रोसरी काउंसिल वॉलंटरी इंसेंटिनल ट्रेस एलर्जन लेबलिंग सिस्टम दैट इज वाइटल दैट इज कॉल्ड वाइटल सिस्टम. तो इन सिस्टम के अंदर क्या है कि आपको ऐसा है कि जो भी आपका मैनेजमेंट है या आपकी जो रेगुलेटरी थ्रेशोल्ड वैल्यू है वो आपको पर्टिकुलर डिफाइन करेगी कि दैट इज द लिमिट दैट इज द मैक्सिमम थ्रेशोल्ड वैल्यू यू कैन यूज इन टू योर प्रोडक्ट. तो इंटरनेशनल एक्टिविटी टुवर्ड्स एस्टेब्लिश एक्शन लेवल द सम ऑफ द वर्कशॉप ऑन दी अदर दी कंट्रीज विच आर कंडक्टेड ऑलरेडी टू अप्रोचेज द रिस्क असेसमेंट इन फूड एलर्जी. सो दैट वॉज कंडक्टेड इन मेड्रिड इन 2007 एंड 2009. सो दैट वॉज कंडक्टेड इन वियना इन 2009 सेकेंड वन. सो दे आर सम रेगुलेशन एंड ऑल्सो दी कैन से गाइडलाइंस ऑफ दी अदर अपार्ट फ्रॉम द इंडियन इंडस्ट्री एंड दी अदर कंट्रीज इंक्लूडिंग दी ग्लूटर लेजिलेशन करेंटली नो कॉन्सिक्वेंस ऑन एक्शन लेवल EU exemptions, Switzerland 1 gram by kg, Japan less than the 1 mg by kg. The Allergen Bureau initiative Australian Food and Grocery Council develop a voluntary system based on ALS that we already discussed about the vitals. Then standardized risk assessment tool then used by several food manufacturing in Australia. So here's the food allergy research and research program is formed. So, which are basis of the conducting the allergic threshold values and also the comply on the European country code, the allergen process and also the allergen proportion NATO into the product.
So derivation of Lurgen threshold, like how you calculated it and how you do the threshold, can take the threshold value for the particular Lurgen. So you do the survey, then analyze, then also you check it through the clinical study. यहाँ क्लिनिकल स्टडी के थ्रू आप देख सकते हो कि कितनी बॉडी है वो कितनी वैल्यू एक्सेप्ट कर सकती है. सो कितनी मतलब एक्शन लेवल्स, जो थ्रेशोल्ड वैल्यू इज कॉल्ड एज एक्शन लेवल, भी कितनी आपकी बॉडी एक्शन लेवल एक्सेप्ट कर सकती है. सो दैट इज थ्रू कंजप्शन एंड लेवल, देन एलर्जन इनटेक. सो दैट इज डिपेंड अपॉन द बॉडी एंड थ्रेशोल्ड वैल्यू, द पर्टिकुलर एलर्जन प्रोपोर्शन एडेड इन टू द बॉडी. So here are the some allergen, they having the protein value like peanut having 0.2, milk 0.1, then egg is 0.03, then hazelnut is 0.1, is a vital because its level uses generic tree nut value, then soya is 1.0, then wheat 1.0, cashew 2.0, mustard 0.05, lupin 4.0, sesame 0.2, shrimp 10, clearly not was not applicable for that, and the fish that is applicable that having the vital origin value applied. So latest threshold data should be applied because it's not that actual data, because some of the clinical studies and research are continue running on. So the coming threshold value of daily basis, we can say that is changes by the proportion of the allergic to both body. So required to take into account threshold information when considering labeling, but also probability of allergen appearing into the product. For example, it is found in 50% of product produced, that is 1 out of 1 million. What do we want to protect against? All action or sphere action. Vital system only apply to product where allergen are homogeneously mixed into the product. For example, milk powder, soy lecithin, and a not particular material. So legal position, is there an acceptable risk level? So here are some the questions which are taken about from the allergen management process into the European countries. So जिस तरह से यूरोपियन कंट्री, बिकॉज यूरोपियन कंट्री एंड अदर विच आर दे आर मोर फोकस ऑन द एलर्जन मैनेजमेंट. सो इंडिया में भी क्या है, इंडिया आर डूइंग इन टू दैट. इंडिया में क्या है, ज़्यादा वो फिजिकल हजार्ड, बायोलॉजिकल हजार्ड, केमिकल हजार्ड पे ज़्यादा फोकस है, जो भी हमारी इंडिया की फूड इंडस्ट्री है. बट अभी क्या है, वो एलर्जन प्रोसेस के ऊपर, एलर्जन मैनेजमेंट के ऊपर भी बहुत फोकस हो रही है थ्रू द यूरोपियन गाइडलाइंस, थ्रू द इंडियन गाइडलाइंस, FSSAI गाइडलाइंस. सो वही हम कुछ एक जो क्वेश्चन हमने जो यूरोपियन कंट्री से लाइक हमने टेकअप किए, उनकी जो स्टडीज़ थी, उनकी जो क्लिनिकल ट्रायल्स थे, उनके जो स्टैंडर्ड्स थे, उनकी जो लेजिनेशन रिक्वायरमेंट थी, उनके अकॉर्डिंग हमने लाइक पुट अप दी एग्जांपल ऑफ दैट थ्रू देम. तो उनकी एग्जांपल भी हमें एक हमारी इंडस्ट्री के लिए यूज़ हो रही है, बिकॉज दे आर मोर फोकस ऑन द एलर्जन मैनेजमेंट. बिकॉज इंडिया में ऐसे है कि डिफरेंट टाइप ऑफ एलर्जन आए थे, तो ज़्यादातर जो हैं जो पीनट्स एंड दैट ग्राउंडनट्स, मिल्क सॉलिड्स, सोया. सो जो इंडिया में मोस्टली जो एलर्जन है वो वही 5-6 में मैनेजमेंट ज़्यादा फोकस रहता है. बट यूरोपियन कंट्री, अदर कंट्री में क्या, आपके डिफरेंट वेरियंट्स ऑफ द एलर्जन एंड इन टू देयर कैटेगरी, डिफरेंट थ्रेशोल्ड वैल्यू आर देयर. सो हेयर इज अ वाइटल सिस्टम दैट ओनली अप्लाई टू प्रोडक्ट वेयर एलर्जन आर होमोजेनियसली मिक्स्ड इनटू द प्रोडक्ट्स. सो कहीं पे क्या होता है कि कुछ एग्जांपल जैसे प्रोडक्ट होते हैं, वहाँ पे क्या है कि आपका सोया भी प्रोडक्ट ऐड होता है, वहाँ पे मिल्क सॉलिड भी ऐड होता है. तो वहाँ पे क्या है, जो आपके एलर्जन है, दैट इज नंबर ऑफ एलर्जन एडेड इनटू योर प्रोडक्ट. तो वहाँ पे क्या होगा, दे हैविंग द क्वेश्चन मार्क इन टू दैट कि वहाँ पे कितनी एक आप एलर्जिक वैल्यू एक बॉडी प्रपोर्शन के ऊपर दे सकते हो. सो दैट्स वाई दे रिटन आउट दैट दैट इज नॉट फॉर दी पर्टिकुलर मटीरियल. फॉर एग्जाम्पल पीनट्स एंड नट्स, उसमें क्या है, नट्स में एक कैटेगरी के ऊपर आपको पता है कि नट्स की मेरी ये वैल्यू है, ये नट्स का मेरा इतना एलर्जन मेरे बॉडी को इंजेक्ट करेंगे तो इतना मेरे को रिएक्शन कर सकता है. सो दैट इज सेम फॉर दैट, बिकॉज इंडिया में क्या है, सिर्फ 2 या 3 एलर्जन पे कर रहे हैं काम, तो 4 या 5 मैक्सिमम दैट ऑल. सो वही डिफरेंट थ्रेशोल्ड वैल्यू के ऊपर अभी क्लिनिकल ट्रायल्स एंड ऑल दैट दे आर ऑल्सो रनिंग इन टू दैट. वी आर अडेप्टिंग द यूरोपियन कंट्री स्टैंडर्ड्स ऑल्सो. सो द लास्ट वन इज लीगल पोजिशन, इज एन एक्सेप्टेबल रिस्क लेवल. तो अगर इनकी प्रपोर्शन वैल्यू मिक्सिंग के ऊपर है, लाइक हमें 4 या 5 इंग्रीडियंट मिक्स करके हम एक एलर्जन बना रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल हम एक फुली एलर्जन प्रोडक्ट बना रहे हैं, तो उसकी क्या थ्रेशोल्ड वैल्यू है, उसकी क्या एक्सेप्टेबल रेगुलेशन है. सो देर इज एन एक्सेप्टेबल रिस्क लेवल इन टू दैट.
So here are some of the we already discussed about the legend that are majorly play a role into our food industry. जैसे कि पीनट है, मिल्क है, एग है, हेजलनट है, सोया है, वीट है, कैश्यू है, मस्टर्ड है, ल्यूपिन है, सीसम है, श्रिम्प है. और जो इंडियन इंडस्ट्री है जो मोस्टली फोकस ऑन दैट पीनट, मिल्क, एग एंड सोया एंड वीट, बिकॉज यही 6 या 7 प्रोडक्ट हैं जिसके ऊपर की इंडिया हमारी मोस्ट फोकस्ड है, क्योंकि जिसमें हमारी प्रोपोर्शन ऑफ लाइक एग्रो कम्युनिटी वी कैन से दैट हमारी ज़्यादातर एग्रो कम्युनिटी भी यही वाली है. सो इसी बेसिस के ऊपर इंडस्ट्री जो है अपनी इंडियन इंडस्ट्री है, या वी कैन से दैट अदर इंडस्ट्री है, दो फोकस ऑन द लर्जन मैनेजमेंट, कैसे लर्जन मैनेजमेंट को फर्दर फोकस आउट कर रहे हैं. सो द मेन द मेन कंट्रोल ऑन द लर्जन मैनेजमेंट इज दैट हाउ यू आइडेंटिफाई देयर हजार्ड. कैसे आप आइडेंटिफाइड कर रहे हो कि पीनट है वो मेरा कितने हजार्ड पे, कितने एक्सेप्टेबल लेवल पे है, या कितने मेरी थ्रेशोल्ड वैल्यू पे है. फॉर एग्जाम्पल, एक आप एक मिल्क प्रोडक्ट बना रहे हो, साथ में नॉन मिल्क प्रोडक्ट बना रहे हो, तो उसका आप कैसे एलर्जन मैनेजमेंट कर रहे हो. फॉर एग्जाम्पल, आप मिल्क बना रहे हो तो मिल्क के इसके लिए जो भी आपका रॉ मटेरियल यूज़ होगा, जो नॉन मिल्क प्रोडक्ट बना रहे हो उसके लिए जो आप मटेरियल यूज़ करोगे, दैट शुड बी सेपरेट. वो मटेरियल सेपरेट स्टोर होना चाहिए, दूसरे का सेपरेट स्टोर होना चाहिए. और फॉर एग्ज़ाम्पल, वो एक ही मशीन पर बन रहा है, तो जब एक मशीन पे मान लो मेरा एलर्जन वाला बनेगा, तो उसके बाद मेरा नॉन एलर्जन बनेगा, तो एलर्जन बनने के बाद प्रॉपर क्लीनिंग होगी, प्रॉपर सैनिटाइजेशन होगी, ताकि कोई भी मेरा जो एग्जिस्टिंग जो मेरा एलर्जन है वो वहाँ पे सर्वाइव ना हो, वो मेरा एलर्जन वहाँ पे ना रह जाए. क्योंकि तो अगर वो थोड़ा बहुत भी रह गया तो आपके नॉन एलर्जन को वो उसमें मिक्सअप हो जाएगा, दैट इज मे कॉल्ड क्रॉस कंटेमिनेशन. तो जो वो क्रॉस कंटेमिनेशन करेगा, जो हम नॉन एलर्जन फूड बना रहे हैं वो हम सेल करेंगे, दैट शुड मे इम्पैक्ट ऑन ह्यूमन बॉडी. वो किसी भी ह्यूमन बॉडी को एलर्जी कर सकता है, क्योंकि उसमें कुछ भी चांसेस हो सकते हैं. यू आर नॉट श्योर, बिकॉज आपने देखो, आपने कोई कोई कंट्रोल में नहीं लगाए, आपने कोई एलर्जन मैनेजमेंट प्रोसेस नहीं रखा, ना आपने कोई प्रोसीजर किया, ना आपने हजार आइडेंटिफाइड किया एलर्जन का, तो यू कांट से दैट कि मेरा जो वो नॉन एलर्जन फूड बना है वो सही बना है. तो आपको क्या है, एलर्जन मैनेजमेंट एक प्रोसीजर बनाना पड़ेगा, प्रोसेस बनाना पड़ेगा, उसकी हजार आइडेंटिफिकेशन करनी पड़ेगी, रिस्क एनालिसिस करनी पड़ेगी, उसमें आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कितना मेरा क्रिटिकल है, वो माइनर है या लो है, आपको सेम एज ए हैसअप करना पड़ेगा. सो कंट्रोल में ये आपके वही है कि इन केस ऑफ अगर आप अपने एंड पे टेस्टिंग ऐसी कुछ नहीं करते हो एलर्जन की, ठीक है, तो आप एक्सटर्नली सीओए बेस्ड कर सकते हो, और आपके इंटरनल कंट्रोल है, आप वहाँ पे अपने लाइक क्लीनिंग मैट्रिक्स बना सकते हो कि एलर्जन टू नॉन एलर्जन फूड बनेगा तो ये प्रिकॉशन लेनी है. अगर उसका रॉ मटेरियल यूज़ होता है नॉन एलर्जन का, वो सेपरेट रखोगे, उसकी टैगिंग प्रॉपर करोगे, है ना. सो दैट्स योर कंट्रोल यू शुड हैव टू इंस्टॉल एट योर ऑर्गेनाइजेशन. जब भी आप किसी फूड इंडस्ट्री में आप जाओगे तो वहाँ पे आपको कहीं पे कुछ एलर्जन फूड बन रहे हैं, तो वो ऐसे प्रोसेस स्टेब्लिश करके रखते हैं ताकि उनके फूड को कोई भी ऐसी कंटेमिनेशन ना हो, कोई भी उनका जो प्रोडक्ट है वो क्रॉस कंटेमिनेशन करके दूसरे प्रोडक्ट में ना जाए. सो दैट आर द कंट्रोल फॉर दैट. एंड आफ्टर द कंट्रोल यू हैव टू मॉनिटर, आपको उनकी मॉनिटरिंग भी करनी है. फॉर एग्जाम्पल, कोई क्लीनिंग हो गई है तो उसके बाद आपको क्लीनिंग चेक करना है. क्लीनिंग कैसे चेक करोगे, आप प्रॉपर उसकी लाइक जो भी आपने जिससे आपकी क्लीनिंग करी है, फॉर एग्जांपल सैनिटाइजेशन से करी है, तो उसके सैनिटाइजेशन के बाद आप उसकी पीएच वैल्यू या उसके माइक्रोबायोलॉजिकल स्वैब, एनीथिंग एल्स यू कैन चेक यू थ्रू इफेक्टिवनेस ऑफ दैट, कि वो क्लीनिंग प्रॉपर हुई है, मतलब आपके जो एलर्जन है वो लेफ्ट ओवर तो नहीं रह गए. सो हेयर थैंक्स टू ऑल ऑफ यू. इफ़ यू हैव एनी ऑफ यू हैविंग क्वेरी, यू कैन आस्क फ्रीली. किसी को भी किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन लगता है, कोई भी कुछ पूछना है, यू कैन आस्क. If any of the participants has any questions, they can now please ask from Mr. Sunil. In case you do not have any questions as of now, so this particular webinar will be uploaded on our YouTube channel known as TNV Academy. And in case you have any questions out of this particular session later on, you can always post your question in the comment section of the video, and we will be passing those questions to our speaker, and they will be really happy answering those questions. So I can say that we can now come to the conclusion of this particular session. I would say that I'm glad that we have been benefited by the knowledge shared by Mr. Sunil Kumar on such a vast and complex terminology, which is also a very critical element in the implementation of the food safety standards. I can also say with much confidence that our participants must have enjoyed the context of today's webinar, and it will definitely add value to their expertise and domain of work.
I thank you from the bottom of my heart, Mr. Sunil Kumar, on behalf of TNV Academy, for giving your valuable time and accepting our invitation to be the guest speaker for today. I also thank all the participants for taking out time from their busy schedule and joining us in the webinar today. We will be coming back and seeing you all again soon with an exciting new topic. I wish you all the best of luck on behalf of TNV Academy for all your future endeavors. Thank you so much. Okay, thanks to all of you, and thanks TNV Academy, and especially Poop, to organizing such a wonderful session. And absolutely, if you have any query regarding the webinar, I have any question in your mind, you can ask freely. You can post your questions, and I will happy to share the answer of all you and the query raised by you. And thanks to all of you. Thank you so much, sir. Thank you.